सोना नहीं सोने की ईंटें। ओए होए। दोस्तों कैसे इन दोनों लड़कों ने चुराए लाखों के सोने की ईंट। दरअसल दोस्तों ये लड़का बाइक पर बैग लेके जा रहा था, तभी ये दोनों लड़के पीछे से बैग को चेंज कर देते हैं और रास्ते में इस बच्चे को बाइक पर बैठाकर बैग को घर लेके चले आते हैं। और ये लोग बैग को खोल कर देखते हैं तो इनके होश ही उड़ जाते हैं, क्योंकि बैग में 3 सोने की ईंट होती है। सोने की ईंट को देखकर इन दोनों को लालच आ जाता है और ये लोग आपस में एक प्लान बनाते हैं। फिर इस लड़के से कहते हैं भाई बहुत प्यास लगी, जाओ तुम पानी ले। तब ये लड़का जैसे ही पानी को लाने जाता है तो ये दोनों पीछे से फरार हो जाते हैं और यहाँ ये बाइक वाला बैग को लेकर अपने मालिक के पास आया और बैग को देता। फिर ये मालिक जैसे ही बैग को खोलता है तो पत्थर देखकर तो इसके होश ही उड़ जाते हैं और उधर ये दोनों ईंट को बेचने सुनार के पास आ जाते हैं और यहाँ ये सुनार ईंट को चेक करके पैसे को लाने चला जाता है। लेकिन तभी इन दोनों के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर तो आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले खाटू बाबा का नाम लेके वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम लिखे। उन्हें तुम अयोध्या नगरी बुला लेना तो आगे ईंटों का मालिक आता है और सुनार की मदद से इन्हें पकड़ लेता है।